हेलो गाइस, राधे राधे। कैसे हो आप सभी? उम्मीद करती हैं अच्छे होंगे और अच्छे ही रहूँ, और मैं भी बहुत अच्छी हूँ, अच्छी ही रहूँगी। स्वागत है आपके मेरे अपने नए ब्लॉग में गाइस। और मैं नहा धो के तैयार हो चुकी हूँ। आज नहाने में लेट हो गया था मुझे, क्योंकि आज मैं गई थी दवाई लेने, तबीयत थोड़ी ठीक नहीं है। ओके गाइस, चलते नीचे देखते हैं क्या हो रहा है। काफ़ी बैठ के बिस्तर में देखते हैं ये लोग क्या कर रहे हैं। आ गई पैर नीचे। ये देखो नीरज क्या कर रहा है। नीरज क्या कर रहे हो? क्या है ये? धन्नो है ये? हाँ। क्या कर रहे हो इसका? ठीक कर रहे हो? क्या हो गया इसको? बोलो क्या हो गया इसको? पैर टूट गया। देखो गाइस, ये नीरज है, ये अपनी धन्नो को सही कर रहा है। इसकी धन्नो खराब हो गई है, अपने औजार लेके बैठा हुआ है। पेचकस, प्लास, चाबी, औजार लेके बैठा हुआ है, अपनी धन्नो को सही कर रहा है। क्या हो गया धन्नो को? खांसी जुकाम हो गया, धन्नो को सही कर रहा है। हटो हटो। और ये मम्मी बैठी हुई है। और मम्मी कैसी तबीयत है? ठीक है, थोड़ी आराम है। गाइस, इनकी तबीयत खराब रहती है इनकी। अभी दवाई खाई है इन्होंने, दवाई खा के अभी आराम करेंगी। और ये लगा हुआ है नीरज अपनी धन्नो सही करने में। जल्दी ठीक कर लो धन्नो को। हाँ, ऑफिस भी जाना है, इसी से धन्नो से ही ऑफिस जाता है गाइस ये। जल्दी सही कर लो भैया अपनी धन्नो। हाँ, हो क्या गया है इसको? पैर टूट गया है। धन्नो का पैर टूट गया है। चलो भैया, कर लो अपनी धन्नो को सही कर लो तुम। और तेरे बाबा कहाँ गए? बाबा गुड़गांव गए। पैसे देके गए तेरे को? कितने पैसे देके गए? 10 रुपये देके गए। अच्छा, क्या करेगा पैसों का? चीज खा। आज ट्यूशन जाना कि नहीं जाना? आज नहीं जाना। क्यों नहीं जाना? आज भी छुट्टी है। आज किस चीज़ की छुट्टी है? ट्यूशन की। क्या है आज, क्यों छुट्टी क्यों है? हैं? आज भी संडे है? कल भी संडे था? अच्छा, रोज रोज संडे होता है? चलो कर लो तुम, अपनी गाड़ी सही कर लो। जाना है? नहीं। क्यों? चल ठीक है, मत जाना। हाँ छुट्टी है मम्मी, रोज इसके लिए संडे होता है। कल भी संडे था, आज भी संडे है। रोज संडे होता है इसका। फ्री के पैसे जा रहे हैं ना ट्यूशन में। हैं? संडे है? रोज संडे होता है। बोलो। जाना है? अभी नहीं जाना, 3 बजे जाना। 4 बजे, 4 बजे जाना है, 4 बजे। चल ठीक है, छुट्टी है, छुट्टी है, छुट्टी है, छुट्टी है। ठीक है, छुट्टी है, कर ले अपनी धन्नो को सही कर ले। कर ले धन्नो को सही कर। टोपा ये रहा तेरा। टोपा उतार के फेंक दे। धन्नो को सही कर रहा है ना, धन्नो को सही करते करते गर्मी आ गई है। टोपा पहनो पहले। चलो हटाओ, अपनी धन्नो को हटाओ। तो गाइस, नीचे मम्मी बिस्तर में बैठी हुई आराम कर रही है। मैं ऊपर जा रही हूँ अभी। मैं आ चुकी हूँ ऊपर। मम्मी बिस्तर में बैठी है। अभी दवाई दे दी थी मम्मी को, खाना खा के मम्मी ने दवाई खा के आराम करेंगी। और नीरज बैठा हुआ धन्नो सही कर रहा है अपनी। ट्यूशन जाने के नाम पे रोने लग गया। इतना शैतान लड़का है। और आज सुबह से हो रही है बारिश, अभी थोड़ा रुका हुआ है ना। मौसम बहुत अच्छा हो गया इस टाइम, ना सर्दी ना गर्मी, और हवा चल रही है। ठंड नहीं है, मतलब मौसम में
ठंडी ठंडा जैसा होता है वो नहीं है, गर्मास है मौसम में। और ये देखो कितना अच्छा मौसम हो रहा है गाइस। मैं आपको दिखाती हूँ अपनी घर के। ये हमारा चमेली का पौधा है, ये शम्मी का। ये हमारी सेम की बेल पे हमारी सेम आ रखी है। ये देखो गाइस सेम आ रखी है, ये देखो ये बाहर का व्यू गली में। ये बाहर का हमारा बारिश की वजह से जाल ढक रखा है। ये पड़े कुछ जगह गाड़ी टूटी फूटी। देखो गाइस बाहर का। ओके गाइस, आज के लिए इतने। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करें। ओके गाइस, बाय बाय, राधे राधे।